गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, दिस इज जीके वीडियो. वी वर डूइंग चैप्टर नंबर 19, फनी रिडल्स. वी हैव डन इट एंड टिल 19 इट वॉज कमिंग इन पीरियोडिक एग्जाम. आफ्टर दैट देर इज अ शेरवुड फॉरेस्ट ऑन पेज नंबर 24 एंड 25. इट इज अ गेम, सो वी आर नॉट गोइंग टू कम्प्लीट दिस चैप्टर बिकॉज ऑफ ऑनलाइन क्लासेस, बिकॉज and we are skipping this chapter because we don't have much exposure of playing this game because it needs a dice and a counter. As you can see, you can play it on your own. Robin Hood escaped from the safety of Sherwood Forest. Any number of children can play the game. You need some counters and a dice. Throw a 6 to start and exact number to finish. So it is given like a Ludo. You have played Ludo. So in Ludo you throw a dice, then you start the counting, and till whatever the numbers come in a dice, you just step to that number. Clear? So it is a game like that. So you have to escape. Escape means nikalna. Us jungle se nikalne ke liye aapko raaste dhoondne hain aur us raaste mein chalne ke liye dice ka istemal karna hai. Clear? तो ये गेम आप खुद से खेल सकते हैं. और हम इसलिए नहीं खेल रहे हैं क्योंकि हम लोग वर्चुअली एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, नॉट फिजिकली. सो अगर हम क्लासरूम में होते तो वी कैन प्ले दिस, बट नॉट इन दिस ऑनलाइन क्लासेस. सो वी आर स्किपिंग दिस चैप्टर दैट इज ऑन पेज नंबर 24 एंड 25. सो टुडे आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन अबाउट amazing animal babies. Clear? You need not to write anything about this, just you have to understand. Clear? It is some related with science facts. According to this you will get to know some animal babies, how they are amazing, means what is the special quality does they have which be making them amazing. Clear? It is on page number 26 and 27. So listen it carefully. It is very interesting, and these are the facts that you are going to understand, and you can easily get to know how babies reproduce and how they survive in the difficult or in different areas and different environments. Clear? So let's begin with it. So you have to open the book and then see the video. Clear? So come to your GK book and open the page number 26 and 27. I'm going to explain the facts. So this is how it looks like. It is on page number 26 and 27. Clear? So as you can see, the colorful pictures are given. It is very interesting to see these pictures because it shows the animal and their babies, right? So as you can see on the first picture, it is about the seal. Seal is a living animal that is living on ice. जहाँ पे बहुत बर्फ होती है वहाँ पे seals मिलते हैं आपको, ठीक है? The baby harp seal drinks the creamiest milk. ये बहुत ही creamiest milk पीते हैं. The harp seal's milk is about 12 times creamier than a cow's milk. जितना cream निकलता है एक cow milk में उससे 12 गुना ज्यादा ये cream, ऐसे दूध milk पीते हैं कौन? Seal पीता है, ठीक है? By their mother. Second one, the world tallest baby is the baby giraffe. It is about 2 meters tall. That's taller than most grown up humans. World का सबसे tallest जो baby अगर born करता है तो वो कौन है? Giraffe है. और ये 2 meters tall होते हैं जो कि एक grown up human means. ग्रोन अप अडल्ट की अगर बात करें, इंसानों की बात करें, तो एक अडल्ट इंसान की जितनी हाइट होती है
उतना सिर्फ जिराफ का एक बच्चा होता है, जो कितने मीटर लॉन्ग होता है, 2 meters. क्लियर. अनदर फैक्ट इज द बिगेस्ट बेबी इन द वर्ल्ड इज द बेबी ब्लू व्हेल. आप तो जानते ही हैं एनिमल का या फिर एनिमल लिविंग ऑर्गेनिज्म के सबसे जो बड़ा एनिमल कहा जाता है वो ब्लू व्हेल को कहा जाता है, तो उसका बेबी भी सबसे बिगेस्ट एनिमल हुआ. ठीक है. इट वे अबाउट 3000 किलोग्राम, दैट्स एज मच एज 1000 ह्यूमन बेबीज. अगर हम 1000 ह्यूमन बेबीज को वे करें और एक ब्लू व्हेल को बेबी को वे करें तो सेम निकलेंगे. समझ में आ गया. तो 3000 केजी का एक बेबी होता है उनका, समझ रहे हो. और अगर ह्यूमन बेबीज के बारे में बात करें तो 1000 ह्यूमन बेबीज को रखेंगे तब जाकर इनके बराबर आएंगे वो. सो इट ग्रोज 100 केजीज एवरी डे फॉर इट्स फर्स्ट ईयर. एक साल में अगर इनको बढ़ना है, मतलब जैसे ही पैदा हुए उसके एक साल तक ये इन लोगों को एवरी डे रोज के रोज ये 100 किलो बढ़ते हैं. समझ रहे हो, 100 किलो बढ़ते हैं. सो इट्स अ ह्यूज नंबर. रैबिट के बारे में बात करें तो रैबिट रिप्रोड्यूस वेरी क्विकली. अ फीमेल रैबिट कैन रिप्रोड्यूस 12 बेबीज एवरी मंथ. रैबिट का जो रिप्रोडक्शन टाइमिंग है वो 1 month की है. जैसे एक ह्यूमन बींग के बेबी को बॉर्न करने में 9 months लगते हैं, वैसे ही रैबिट के अगर बेबी के बारे में बात करें तो 1 month लगता है. क्लियर. सो अ फीमेल रैबिट कैन रिप्रोड्यूस 12 बेबीज एवरी मंथ. हर मंथ अगर वो एक बच्चे को पैदा कर रही है तो फिर पूरे एक साल में कितने बच्चे को पैदा करेगी, 12. 1 year में कितने मंथ होते हैं, 12. तो 12 बच्चे पैदा होंगे. ठीक है. इट कुड हैव अबाउट 3 million बेबीज इन जस्ट 3 years. 3 million बेबीज वो पैदा कर सकती है कितनी, 3 साल में. ठीक है. इफ ऑल बेबीज सर्वाइव टू रिप्रोड्यूस, मीन्स रिप्रोडक्शन के बाद अगर बेबी सर्वाइव कर गए तभी. ठीक है. कुछ बच्चे ऐसे भी हो जाते हैं जो बीमार हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं या फिर कुछ भी मिस हैपनिंग हो जाती है. सो दैट्स वाई इफ यू काउंट तो 3 million बेबीज इट कैन रिप्रोड्यूस इन 3 years. क्लियर. सो दिस इज ऑल अबाउट दिस फैक्ट्स. एंड इफ यू कम टू दिस पेज, दैट इज ऑन पेज नंबर 27, यू विल सी द डिफरेंट डायग्राम्स ऑफ एनिमल्स. सो फर्स्ट वन इज डक बिल्ड प्लैटिपस. इसके बारे में हमने पहले भी बात की है. ये एक ऐसा मैमल है जो एग ले करता है. क्लियर. हमने मैमल की डेफिनेशन पढ़ी थी जो बेबीज बॉर्न करते हैं, लेकिन एक्सेप्शनल केस एक बताया था जिसमें डक बिल्ड प्लैटिपस का नाम भी आया था. तो डक बिल्ड प्लैटिपस एक ऐसा मैमल है जो एग ले करता है. अ डक बिल्ड प्लैटिपस इज अ स्ट्रेंज मैमल, इट लेज एग फ्रॉम विच बेबीज हैच आउट. बेबी डेवलप होकर उसमें से बाहर निकलता है. ठीक है. दीज बेबीज फीड ऑन द मिल्क दैट ओजेस आउट ओवर द फर ऑन द मदर्स बेली. प्रॉब्लम ये है कि मदर की जो बेली होती है, मतलब मदर का जो स्टमक होता है उसके ऊपर जो हेयर होते हैं, बाल होते हैं, उसमें से मिल्क निकलता है. और उसमें से जो मिल्क निकलता है वही बेबी डक बिल्ड प्लैटिपस पीता है. क्लियर. समझ में आ गया. तो उनके बेली से मिल्क निकलता है, बेली का जो फर होता है, फर समझ रहे हो, छोटे छोटे जो बाल होते हैं, मुलायम से बाल होते हैं ना, वो दैट इज नोन एज फर. फर की स्पेलिंग है FUR. क्लियर. सेकेंड वन, व्हेन दे आर बॉर्न बेबी ओपोसम क्लिंग ऑल ओवर देयर मदर एज शी मूव्स अराउंड. जहां जहां घूमती है ये ओपोसम है, चूहे की तरह दिखता है, माउस की तरह दिखता है, बट ये माउस है नहीं, इट्स नोन एज ओपोसम. ओके, दिस इज द एनिमल्स नेम, ओपोसम नाम है. तो ओपोसम के जितने भी बच्चे होते हैं वो सब इसके चिपके होते हैं. क्लिंग मतलब होता है जकड़ कर रखना. ठीक है. उसको बिल्कुल पकड़ कर रखते हैं, जहां जहां वो घूमती है वहां वहां उसके बच्चे भी पकड़ के रखते हैं उसको, इस तरह से, एज यू कैन सी इन द पिक्चर. क्लियर. सो दिस आर डॉल्फिन, दिस इज मदर व्हेल, सॉरी दिस आर व्हेल्स एंड डॉल्फिन. मदर व्हेल, बेबी व्हेल.
Most whales and dolphins talk to their babies using clicks and special sounds called फोनेशन. क्लियर. कुछ वेल्स और डॉल्फिन्स अपने बेबीज से बात करते हैं. क्लिक्स मतलब अभी अजीब तरह से आवाजें निकालना, या फिर पानी के अंदर ऐसे वेव्स तैयार करना जो उसके बच्चे को समझ में आ जाती हैं. क्लियर. स्पेशल साउंड्स निकालती हैं उनके आवाज. कभी डॉल्फिन को आपने अगर सुना होगा तो डॉल्फिन आवाज भी करती है. तो उनकी अलग से साउंड होती है जो उनके बेबीज को बुलाने के लिए या कुछ बताने के लिए यूज की जाती है. किसके द्वारा? मदर वेल के द्वारा. ठीक है, तो उनको क्या बोलते हैं? फोनेशंस बोलते हैं. क्लियर. दैट टर्म इज नोन एज फोनेशन. अ बेबी हम्प बैक वेल कैन हियर इट्स मदर्स कॉल फ्रॉम अप टू 20 miles अवे. बेबी वेल की जो आवाज, सॉरी मदर वेल की जो आवाज है, वो अगर उसको बुलाना चाहे तो वो 20 miles अगर दूर है, 20 miles अगर दूर है तब भी वो उसकी आवाज सुन लेती है. क्लियर. और सो इट नेवर गेट लॉस्ट. इसीलिए वो इतने बड़े समुद्र में भी गायब नहीं हो पाती है. ठीक है, क्योंकि उसकी जो मदर है वो आवाज अगर 20 miles से भी दूर लगाती है तो भी वो आवाज पकड़ लेती है या फिर समझ लेती है कि ये मेरी मदर की ही आवाज है. क्लियर. लास्ट वन, स्कॉर्पियन. स्कॉर्पियन सभी ने देखा होगा, उसके बारे में जानते भी होंगे. एक यहाँ पे ये अमेजिंग फैक्ट है, द मदर स्कॉर्पियन प्रोटेक्ट्स हर बेबीज फ्रॉम द फर्स्ट फ्यू डेज ऑफ देयर लाइव्स बाय कैरिंग देम ऑन हर बैक. मदर जो स्कॉर्पियन है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें छोटे छोटे आपको दिख रहे होंगे. ये जो छोटे छोटे हैं वो उनके बेबीज हैं. ठीक है, तो ये क्या करती है, अपने पीठ के ऊपर अपने बेबीज को कुछ दिन तक रखती है उनके पैदा होने के बाद. ठीक है, इफ मदर इज हंग्री इट विल ईट इट्स यंग वंस. इफ द मदर गेट्स हंग्री, अगर मदर को भूख लग गई तो वो या इसी में से खा भी लेती है. सो दीज आर द अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट द एनिमल्स. सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस चैप्टर. आपको इसमें करना कुछ नहीं है, बस आपको इसमें समझना था. ठीक है, बाकी जो कल पढ़ेंगे दैट विल बी इको फ्रेंडली ऑन पेज नंबर 28. क्लियर. आज सिर्फ इतना समझिए, और जो भी नहीं समझ में आया है यू कैन आस्क मी इन द व्हाट्सएप. क्लियर. थैंक यू सो मच.